नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में अपने बात करेंगे राजस्थान के अंदर एलडीसी के एग्जाम हो गया। अब एलडीसी के एग्जाम होने के बाद विद्यार्थी लगे हैं कि हमारी कट ऑफ क्या रहेगी। अरे भाई, कट ऑफ तो आ जाएगी, कोई बात नहीं, लेकिन एक पड़ाव और बाकी है। क्या आप ये कट ऑफ पार करने से नौकरी लग जाएंगे? आपने दो पड़ाव तो पार कर लिए। पहला आपने सीईटी का पड़ाव है जो पार कर लिया। मान लो आपकी एलडीसी की जो ये कट ऑफ भी आप पार कर लोगे, ठीक है, ये कट ऑफ भी पार कर लोगे, तो क्या आपको नौकरी मिल जाएगी? नहीं, अभी तक एक पड़ाव और बाकी है। उस पड़ाव को पास करने वालों को ही नौकरी मिलेगी। इसके अंदर कितने परसेंट है जो पास करना जरूरी है? अभी ये पड़ाव है वो कौन सा है? ये टाइपिंग का। आपको कंप्यूटर के ऊपर टाइपिंग आनी चाहिए। वो टाइपिंग कौन सी है, क्या आपको आती है, क्या अभी आप सीख सकते हैं? और सीखते हैं तो कैसे आप सीख पाएंगे, वो सारी चीजें अपने यहाँ पे देखने वाले हैं। मैं वो ऑफिशियल रूप से नोटिफिकेशन जिसके अंदर टाइपिंग का जिक्र किया हुआ है, सारी जानकारी आपको दी हुई है, वो वाला दिखाता हूं और आपको पता चलेगा। ये ऑफिशियल रूप से नोटिफिकेशन है, जनवरी 2026 के अंदर आपके लिए जारी हुआ था, जिसके अंदर ये जो भर्तियों के पद आपके लिए रखा गया था, और उसके अंदर 10,644 पदों के ऊपर भर्ती ये निकल गई थी। इस नोटिफिकेशन के अंदर 29 नंबर पेज के अंदर आप जाएंगे, लास्ट में तो यहाँ पे एग्जाम पैटर्न करके एक सेक्शन दिया हुआ है। उससे पहले ये सिलेबस दिया हुआ, इससे पहले ये कुछ जानकारी दी हुई है टाइपिंग को लेकर। परीक्षा की स्कीम एवं पाठ्यक्रम के अंदर ये जो है ना, ये महत्वपूर्ण है। इसमें प्रश्न पत्र फेज 1 ये तो आपने पास कर लिया। जीके के अंदर 3 घंटे का पेपर, दूसरा हिंदी और अंग्रेजी 3 घंटे का पेपर, 100 अंक का पेपर था। अब मैं आपको बता दूं, यहाँ पे इस पेपर के बाद सीधी मेरिट आपकी नहीं बनेगी। मेरिट आपकी कहां से बनेगी? मेरिट अभी आपके यहाँ पे ये अंक बाकी पड़े हैं। कितने अंक बाकी हैं? अभी तक आपके यहाँ पे 100 अंक के और बाकी पड़े हैं। अभी जो कट ऑफ बता रहे हैं सभी शिक्षक, या मैंने यहाँ पे कट ऑफ बताई है, ये लगभग 140 मैंने आपके लिए बताई है। लेकिन आपको 100 में से, इसमें से भी आपको अच्छे अंक लाने पड़ेंगे, तभी आप इसके अंदर आगे चयन पाएंगे। ऐसे आपका चयन नहीं होने वाला, समझ गए ना। अभी एक बड़ा और है, यहाँ पे 140 जनरल वालों कट ऑफ बताई है, तो इसी के बाद आपकी यहाँ पे 100 अंक की जो टाइपिंग हो रही है ना, ये बहुत मैटर करेगी। इसके अंदर भी आप अच्छे अंक लाएंगे तो इसके अंदर आप पास होंगे। और 100 में से तो 40 तो आप मिनिमम लाना ही पड़ेगा। 100 में से 40 नंबर लाएंगे तो ही आप इसके अंदर एलिजिबल होंगे, सिर्फ एलिजिबल होंगे, ठीक है। सिर्फ एलिजिबल के लिए 40% चाहिए। बाकी कैटेगरी वाइज जो 5% की आपकी छूट मिलती है वो आपकी छूट मिलेगी, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे ये तो कंफर्म होना चाहिए ना कि भाई साहब अभी तो कट ऑफ के अंदर यही भी बड़ा मैटर यहाँ पे पड़ा है। कट ऑफ के अंदर होगा क्या क्या? देखो, फेज 2 है जिसके अंदर कट ऑफ है कंप्यूटर के ऊपर जो आपकी टाइपिंग होगी, उसके अंदर गति परीक्षण हिंदी के अंदर होने वाली है। हिंदी गति परीक्षण हिंदी के अंदर होगा। वो आपका 10 मिनट का समय मिलेगा और 25 अंक का रहेगा। इसमें से आप 40% तो मिनिमम करोगे तो आप क्वालिफाई होगे। मान लो इसमें 40 कर लिया, इसमें आपके अच्छे अंक है तो आपकी नया लग जाएगी। इसके बाद दक्षता परीक्षण, दक्षता चेक की जाएगी, आप क्या लिख रहे हो, कैसे लिख पा रहे हो, कहां देख के लिख रहे हो, कीबोर्ड में देख देख के लिख रहे हो या बिना देख के लिख पा रहे हो, क्या है क्या नहीं, वो सारी चीजें। 10 मिनट के समय में आपको 25 मिनट का और होगा। उसके बाद हिंदी के साथ अंग्रेजी का भी होगा। ये यहां पे दिया हुआ है, अंग्रेजी गति परीक्षण के अंदर आप 10 मिनट का 25 अंक का, दक्षता के अंदर 10 मिनट 25 अंक का ये रहेगा। ये फेज 2 निःशक्त व्यक्तियों को उनके द्वारा फेज 1 में प्राप्त अंकों द्वारा दिए जाएंगे। ये उन विद्यार्थियों के लिए जो टाइपिंग नहीं कर सकते, उनके लिए लाइन लिखी गई है, तो इस लाइन को आप छोड़ दीजिए। आपके लिए यहाँ पे ये नहीं लागू होगा। आपके लिए यहाँ पे टाइपिंग होनी पड़ेगी, है ना, करानी पड़ेगी टाइपिंग, तभी आप इसके अंदर आगे पार पड़ोगे ना। तो आपके लिए कहां लिखा गया है कि भाई कितने नंबर वालों को टाइपिंग में बुला जाएगा? तो यहाँ पे देखो, ये 5 नंबर पॉइंट लिखा गया है। 4 नंबर पॉइंट भी आपके लिए काम का है। प्रतियोगी परीक्षा 2 फेज में है, फेज 1 और फेज 2 आयोजित की जाएगी। फेज 1 समस्त प्रश्न पत्र वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे, आपको कंफर्म है। हो गया पेपर, आपने दे लिया, सब कुछ हो गया। विज्ञप्ति
रिक्तियों की संख्या से 3 गुना अभ्यर्थियों को, यहां पे 3 गुणे अध्ययन दिन फेज 1 में दोनों प्रश्न पत्रों में अलग अलग न्यूनतम 40% अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को फेज 2 में प्रवेश दिया जाएगा। समझ में आ गया ना? रिक्तियां कितनी है? 10,644 गुणा 3, इतने लोगों को यहां पे बुलाया जाएगा, करीबन 32,500 के लगभग। ठीक है, इन विद्यार्थियों को किसको बुलाया जाएगा? दोनों पेपर के अंदर, फेज 1 में दोनों प्रश्न पत्र के अंदर मिनिमम 40% कोई पास कर रहा है उनको बुलाया जाएगा, और हो सकता है 40% से ऊपर वाले हो जाए और कट ऑफ पार करने वाले हो तो ये आप इसके अंदर मिल सकती है आपको। ठीक है, किंतु यहां पे लिखा है किंतु उक्त रेंज में उक्त समस्त विद्यार्थियों को, अभ्यर्थियों को सम्मिलित किया जाएगा जो अंकों में समान प्रतिशत प्राप्त करते हो। बोर्ड ऐसे किसी अभ्यर्थी को सिफारिश नहीं करेगा जो लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक पद के लिए प्रतियोगी परीक्षा फेज 1 में प्रत्येक प्रश्न न्यूनतम अंक 40% और फेज 2 के प्रत्येक प्रश्न पत्र में न्यूनतम 36% अंक प्राप्त करना असफल रहा हो। तथापि अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग के लिए 5% छूट मिलती है, वो मिलेगी, ये आपके लिए उपलब्ध रहेगा। तो आप ध्यान रख लेना, किसी को भी नहीं बख्शा जाएगा। आपने कोई भी पोस्ट सेलेक्ट की हो, सभी के लिए ये क्राइटेरिया जरूरी है। अभ्यर्थी द्वारा परीक्षा फेज 2 प्राप्त अंकों की गणना उनकी अंतिम योग्यता आधारित की जाएगी। समझ में आ गए ना? फेज 1, फेज 2 और गणना तीनों की कट ऑफ 300 अंक की कट ऑफ आपके लिए यहां पे बढ़ने वाली है। आपकी कट ऑफ यहां पे 200 अंक की नहीं बनेगी, 300 अंक की बनेगी। सभी अभ्यर्थियों के लिए कंप्यूटर पर